देखो दोस्तों, इस बाइक का सर्विसिंग करेंगे। इसका ऑयल कैसा है उसके बारे में। इसका ऑयल बहुत ख़राब, बहुत गंदा है, कीचड़ जैसे हो गया है। देखो, देख सकते हैं आप लोग कैसे दिख रहा है। ये नट है, इसको हम यहाँ इंजन के नीचे लगाएंगे, टाइट करेंगे। खोले थे इसको। उसके बाद उधर से ऑयल डालेंगे। देखो, नट अच्छे से टाइट कर लिए हम लोग, नीचे का नट। अब इसके बाद ऑयल डालेंगे इधर से। 40+ ऑयल डालेंगे, ये वाला। देख लो, ये वाला ऑयल डालेंगे 40+। इधर डालते हैं। देखो दोस्तों, ऑयल बढ़िया है। लास्ट तक ऑयल डालने के बाद इसका गेज चेक कर लें। जो इतना रहना चाहिए गेज का, जो लकीर देख रहे हैं ना, ये इतने लकीर तक रहना चाहिए ऑयल इसमें का। कौन बोले तेरा 5 तारीख ने बताया तो अपनी वो घटना 6 तारीख को हुआ। तो 5 तारीख को बाउंस होगा बोल के 55 रुपये उसमें काट दिया और 4 रुपये आप देना डालना पड़ेगा सबको। हाँ हाँ।